मैं गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि बिल्ली के बारे में ये फैक्ट्स आपको पहले नहीं पता होंगे। क्या आप जानते हैं कि बिल्ली 100 से भी ज्यादा आवाजें निकाल सकती है? और हैरानी की बात ये है कि वो इंसानों से बात करने के लिए अलग आवाज इस्तेमाल करती है। नेक्स्ट, बिल्ली खीरा देखकर नहीं डरती, बल्कि अचानक पीछे कोई अनजान चीज देखकर चौंक जाती है। यानी असल में सरप्राइज फैक्टर की वजह से डरती है, खीरे की वजह से नहीं। नेक्स्ट, बिल्ली के गालों में खुशबू पैदा करने वाले ग्लैंड्स होते हैं। वो अपनी जगह जहाँ रहती है वहाँ खुशबू छोड़ती रहती है, इसीलिए वो किसी दूसरे जानवर का अपनी टेरिटरी में आना पसंद नहीं करती।